अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो जैसा कि दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं, आज है हमारे पास बहुत ही कमाल का RGB गेमिंग कीबोर्ड एंड गेमिंग माउस। आज के इस वीडियो के अंदर हम इसकी कंप्लीट अनबॉक्सिंग करेंगे एंड साथ ही साथ इसका कंप्लीट रिव्यू करेंगे। इसके साथ साथ इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में भी बात करेंगे कि आखिर इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है। और इसके साथ साथ वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि इसकी प्राइस क्या है और ये मैंने कहां से बाय किया है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक लाजमी देख लेना। अगर आप भी एक गेमिंग कीबोर्ड और गेमिंग माउस की तलाश में हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। तो वीडियो को स्टार्ट से लेकर अंत तक लाजमी देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी तो फ्रेंड, ये है हमारा गेमिंग कीबोर्ड एंड गेमिंग माउस। तो सबसे पहले हमें इसको अनबॉक्स करना होगा एंड इसको अनबॉक्स करने के लिए हमें चाहिए होगा एक कटर, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी अपने पास रखा हुआ है। तो चलिए दोस्तों, जल्दी से मैं इसको पैकिंग को ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर किस टाइप का कीबोर्ड है और किस किस्म की इसकी क्वालिटी है। तो चलिए इसको मैं जल्दी से अनबॉक्स कर लेता हूँ। जी तो फ्रेंड, ये पैकिंग से मैंने निकाल लिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है हमारा गेमिंग कीबोर्ड और इसके साथ ये अटैच किया हुआ है हमारा गेमिंग माउस। तो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की इसकी पैकिंग थी। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं कि ये जो कीबोर्ड है ये बांडा कंपनी का है और माउस ये इसका मॉडल आप देख सकते हैं M12 है। तो इसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ। यहाँ से इसकी टेप मैं निकाल देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ये है हमारा RGB कीबोर्ड और ये है हमारा एक माउस जो कि M10 इसका मॉडल है। तो कीबोर्ड को हम फिलहाल यहाँ साइड पे रखते हैं। सबसे पहले हम माउस के बारे में जान लेते हैं, इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो इसको मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ। तो ये एक वायर वाला माउस है जो कि RGB मतलब गेमिंग माउस है। एक काफ़ी अच्छी इसकी बिल्ड क्वालिटी है और ये इसको मैं इंशाल्लाह लगा के भी आपको दिखाऊंगा। इसको हम यहाँ पे साइड पे रख देते हैं। तो ये है हमारा गेमिंग कीबोर्ड। तो चलिए जल्दी से मैं इसको भी ओपन कर लेता हूँ, आप लोगों को दिखा देता हूँ कि इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है। और ये इंशाल्लाह मैं आपको अपने पीसी के साथ लगा के भी दिखाऊंगा कि ये किस तरह का कीबोर्ड हमें दिया गया है। तो यहाँ पर जैसे ही मैंने इसको ओपन किया तो इन्होंने एक यूज़र मैनुअल दिया हुआ है। ये बस ऐसे ही खाली पर्ची दी हुई है, इन्होंने कुछ भी ऐसा ख़ास इसके अंदर लिखा हुआ नहीं है। इसके साथ जो मुझे एक चीज़ गिफ्ट दी गई है वो है भाई ये एक काफ़ी अच्छा सा माउस पैड, जो कि मेरे लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा इंशाल्लाह। ये मुझे फ्री में मतलब गिफ्ट मिला है। तो ये तीनों का कॉम्बो पैक ही मैंने बाय किया। तो इसकी प्राइस मैं इंशाल्लाह वीडियो के एंड में बताऊँगा। तो ये काफ़ी अमेजिंग और कूल सा है। इसको भी मैं यहाँ पे साइड पे रखता हूँ। तो मेन चीज़ जो हमारी यहाँ पर निकल के आती है वो है भाई ये हमारा कीबोर्ड जो कि बांडा कंपनी का है। तो इसके बॉक्स को भी यहाँ पे मैं साइड पे रख देता हूँ। इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करते हैं। इसका रैपर यहाँ से मैं उतार देता हूँ, इसको भी साइड पे रख देता हूँ। तो ये कीबोर्ड की बात करें तो ये है भाई बांडा कंपनी का, जो कि बॉक्स के ऊपर भी मैंने आपको लिखा हुआ दिखाया था और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है। फुल कीबोर्ड है, न्यूमेरिक कीबोर्ड भी इसके अंदर दिया गया है और ये काफ़ी मतलब अच्छा कीबोर्ड है। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और ये मैकेनिकल टाइप का ही है, मतलब ये वाटर प्रूफ है और ये एक गेमिंग कीबोर्ड है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसको अपने पीसी के साथ कनेक्ट करते हैं और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरह के लुक देता है। तो ये था दोस्तों हमारा गेमिंग कीबोर्ड, गेमिंग माउस और गेमिंग माउस पैड। ये तीनों चीज़ों का कॉम्बो पैक मुझे मिला है। अब दोस्तों बात करें अगर इसकी प्राइस के बारे में, तो इसकी प्राइस मुझे तीनों की कुल मिला के डिलीवरी वगैरह डाल के मुझे लगी है 2040 रुपये। ठीक है। तो अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये मैंने दराज से बाय किया था और उसका लिंक सेम टू सेम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन से जाके आप इस आइटम को बाय कर सकते हैं। दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर न्यू हो तो लाजमी सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।